तो गाइस, तो मैंने ऑर्डर दिया था वाटर कलर केक्स का एक सेट और मैंने सोचा क्यों ना वीडियो ही रिकॉर्ड कर लेती हूँ। किसी ने मुझे स्पॉन्सर्ड नहीं किया, फिर भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और जब मैं फिल्म कर रही थी ना, इतना अच्छा नीचे का आवाज़ आ रहा था, आप लोग सुनो। इसके साथ आया एक सेल्फ फिलिंग कार्ड और फिर आर्ट तो वाटर कलर शीट जो कि आप देख सकते हैं, और फिर ओ माय गॉड वो कलर्स, और फिर द टॉप कलर्स इतने अच्छे, मतलब दिखने में भी थे, और फिर वाटर कलर मैंने जब किया उस पे भी थे। और फिर उसके साथ एक आता है जो पानी भरकर आप ब्रश कर सकते हो, और फिर एक नॉर्मल ब्रश। सो मैंने सोचा सेल्फ फिलिंग शीट आपको कंप्लीट करके मैं दिखाई देती हूँ कैसा कलर्स है। एंड दिस इज़ द कंप्लीट व्यू, एंड प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।